हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो कैमोन 30 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा है ना, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जो छोटा सा माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू करके मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब देखिए, इस पेज में आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको जो इसे कंटिन्यू पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे यहाँ पर देखिए अपडेट वाला पेज आ जाता है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए सिस्टम अपडेट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है, नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, ठीक है। मेरा इंटरनेट यहाँ पे बंद है इसलिए दिखाई नहीं दे रहा है। तो आपको जो है ना, अगर यहाँ पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे इसके अगले पेज में दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करें, फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीक़ों से आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी।